हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल यूट्यूब का नाम। आज हम नोट्स लिखेंगे बीहाइव एनसीईआरटी की बुक में से। वेरी शॉर्ट नोट्स एंड वेरी इजी नोट्स। आपको याद करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लिखने में भी। द फन दे हैड चैप्टर 1। इसके राइटर हैं आइजैक एसिमोव। एक्सरसाइज थिंकिंग अबाउट द टेक्स्ट। ये हम पहले नोट करेंगे, फिर ये क्वेश्चन हम लोग नोट करेंगे, आंसर नोट करेंगे। एकदम आसान और एकदम छोटा है, अच्छे से इसको नोट कर लीजिए। और भी है इसके आगे, फिर ये नोट्स करेंगे। उसके बाद हम ये करेंगे। सबसे छोटा और सबसे आसान तरीका यही है। ये क्वेश्चन और आंसर है। आपको ये याद करने में भी प्रॉब्लम नहीं होगी और लिखने में भी प्रॉब्लम नहीं होगी। वेरी इजी क्वेश्चन एंड आंसर। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। और अगर आपको कोई डाउट हो तो वो पूछ लें, मैं आपको बता दूंगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। थैंक्स।